लोन लेने के नाम पर एक के बाद एक हुए करोड़ों के घोटाले का पर्दाफाश होने पर जहां समूचा देश हैरान है, वहीं राजनीतिक दल इस मामले को लेकर भाजपा की केंद्र सरकार पर हमलावर हो रहे हैं। इसी को लेकर कांग्रेस द्वारा प्रदेश व्यापी धरना दिया गया। मथुरा में भी कांग्रेसियों ने इस मामले को लेकर धरना प्रदर्शन किया। शहर के हृदय स्थल होली गेट पर एकत्र कांग्रेसियों ने करोड़ों के घोटाले को लेकर भाजपा को दोषी ठहराया, वहीं जमकर नारेबाजी भी की। इस प्रदर्शन में पूर्व विधायक प्रदीप माथुर के साथ कांग्रेस के जिला अध्यक्ष और अन्य वरिष्ठ पदाधिकारी और कार्यकर्ता भी शामिल थे। इस दौरान सभी वक्ताओं ने कहा कि भाजपा की कथनी और करनी का अंतर आज सभी लोगों के सामने है। कांग्रेसियों ने कहा कि एक तरफ भाजपा सरकार नोटबंदी के बाद तरह तरह के कानून लगाकर गरीबों का निवाला छीन रही है, तो वहीं उद्योगपतियों को शह देकर करोड़ों का घोटाला करवा रही है, जिसका उदाहरण आज हम सबके सामने है। धरना प्रदर्शन के दौरान हुई बातचीत में कांग्रेस के पूर्व विधायक प्रदीप माथुर ने भाजपा पर करारा प्रहार किया। देखिए, सबसे पहले उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के आह्वान पर हमारे प्रदेश अध्यक्ष राज बब्बर जी के दिशा निर्देशन में शहर कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष आबिद हुसैन साहब और जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष भाई सोहन सिंह सिसोदिया जी के नेतृत्व में ये बड़ा धरना प्रदर्शन जो बैंकों के घोटाले अभी हाल फिलहाल में हुए हैं, इस मुद्दे को लेकर किया गया है। यूँ तो मोदी सरकार हर फ्रंट पर विफल रही है। अब जो हमारी कांग्रेस सरकार के ऊपर आक्षेप लगाया करते थे मोदी जी और उनकी पार्टी, अपने गिरेबान में झांक के देखें कि वो उनके नेतृत्व में और उनके दिशा निर्देशन ही कहूँगा, क्योंकि जिन लोगों ने घोटाले किए हैं वो मोदी जी के बड़े प्रिय लोग रहे हैं, और उन लोगों ने जो घोटाला करके जो देश की आंखों में धूल झोंकी है उसके विरोध में हम सब लोगों ने आज यहाँ धरना प्रदर्शन किया है। यूँ तो बहुत सारे मुद्दे हैं मोदी सरकार के खिलाफ, पर मुख्य मुद्दा आज यही रहा। उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के आह्वान पर जिला एवं शहर कांग्रेस कमेटी मथुरा द्वारा होली गेट चौराहे पर यह धरना प्रदर्शन का कार्यक्रम किया गया, जिसमें सभी साथियों ने भाग लिया। हम जानकारी दी हमने जनता को कि जो सरकार झूठ बोलकर सत्ता में आई थी, किसी भी कोने पर किसी भी मुद्दे पर वो कामयाब